अगर आपको या आप में से किसी जानने वाले को बार बार सांस फूलना, हाँफी आना, सांस लेने समय सीटी की आवाज़ आना, बार बार खांसी बलगम होना, इन सब में से कोई अगर एक तकलीफ़ है तो सतर्क हो जाइए। ये एलर्जिक दमा या एलर्जिक अस्थमा के लक्षण हो सकते हैं। खासकर दिन में रात के समय ज़्यादा तकलीफ़ होना या मौसम बदलने पर इन तकलीफ़ों का गंभीर रूप लेना एलर्जिक दमा की तरफ संकेत करता है। सही समय पर ना इलाज करने से जीवन की शैली पर और आपके फेफड़ों पर काफ़ी गंभीर परिणाम पड़ सकते हैं। इसीलिए सतर्क हो जाइए और नज़रअंदाज मत करिए। बीमारी को प्रथम चरण में ही रोकने का प्रयास करना आपके भविष्य के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। और एलर्जी इम्यूनोथेरेपी, जिसमें कि एलर्जी के लिए एलर्जी वैक्सीन या इंजेक्शन के माध्यम से इलाज दिया जाता है, इस दृष्टिकोण से इसके गंभीर परिणाम रोकने के लिए एक बहुत सफल और कारगर माध्यम है। देर मत करिए, अपने नज़दीकी डॉक्टर से या नीचे दिए गए नंबर पे इम्यूनोथेरेपी के बारे में और जानकारी हासिल करें।